औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सब भाई कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो से फ़ायदा हासिल करिएगा। गाड़ियाँ निसान पेट्रोल 2017 मॉडल। तो गाड़ी में इशू ही आ रहा है। कस्टमर का कहना है कि गाड़ी को जब हम स्टार्ट करते हैं तो बाज़ का गाड़ी हमारी बिल्कुल ठीक स्टार्ट हो जाती है और कभी कभार गाड़ी को जो है ब्रेक का पेडल 2-3-4 दफ़ा दबाने के बाद गाड़ी हमारी स्टार्ट होती है। चेक कर सकते हैं क्लस्टर मीटर में चेक इंजन साइन वगैरह आ रहा है। इग्निशन स्विच इसका ऑन है। अभी मैं गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ तो ये स्टार्ट नहीं हो रही। ब्रेक पे मेरा पाँव है तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। दोबारा फिर स्टार्ट करता हूँ लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही। इग्निशन स्विच इसका दोबारा ऑन करता हूँ और अभी चेक करता हूँ इसमें DTC वगैरह क्या आ रहा है और उस हिसाब से काम करूँगा। लोकल डायग्नोज में जाएंगे, यहाँ पे लिखेंगे हम निशान सेलेक्ट किया, ओके करेंगे। यहाँ से हम जाएंगे मैनुअल सिलेक्शन में। मिडिल एंड नियरेस्ट अबू धाबी में जाएंगे, थोड़ा सा ऊपर करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है पेट्रोल 80 यानी कि ऑटो ट्रांसमिशन Y62 2017 मॉडल। उसके बाद हम जाएंगे ABS में। रीड फॉल्ट कोड, तो इसमें ये DTC वगैरह आ रहे हैं। कम्यूटेटर प्रेशर का, प्रेशर सेंसर सर्किट, स्टॉप लैंप स्विच। तो बाकी जो भी इसमें फॉल्ट होता है मैं अपने भाई से शेयर करता हूँ और उससे पहले मैं इसका जो लाइव डाटा है वो चेक करता हूँ। यहाँ पे हमारा स्टॉप लैंप जो स्विच है वो काम कर रहा है कि नहीं। इधर मैं बैक जाता हूँ, री डाटा स्ट्रीम में जाऊँगा, इधर से मैं सिलेक्ट फ्रॉम मेन्यू में करूँगा। तो जो इसका ब्रेक स्विच है वो मैं चेक करता हूँ। यहाँ पे लिखा है स्टॉप लैंप स्विच 2। इधर से हम ओके करते हैं। अभी मैंने प्रेस नहीं किया, अभी मैं प्रेस करता हूँ तो यहाँ पे ये स्विच 2 ऑन बता रहा है। छोड़ा है तो ऑफ है, ऑन बता रहा है। यहाँ पे गाड़ी को मैं स्टार्ट करता हूँ लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो ये देख सकते हैं कुछ देर इसको प्रेस करने के बाद अभी ये जो ब्रेक स्विच हैं ये ऑन हुआ है। यहाँ से अभी छोड़ता हूँ, ये चेक कर सकते हैं अभी ऑन हो रहे हैं। अभी मैं गाड़ी को इधर से स्टार्ट करता हूँ तो ये देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। तो अभी ये चेक कर सकते हैं जो ब्रेक स्विच हैं वो अभी काम कर रहे हैं। पहले ये ब्रेक स्विच 2 वाला काम कर रहा था, 1 वाला नहीं था कर रहा, तो अभी ये कर रहा है। अभी देखे, अभी फिर मैंने प्रेस किया तो कर रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी मैं गाड़ी को ऑफ़ करता हूँ, ब्रेक प्रेस करता हूँ। ब्रेक प्रेस की हुई है मैंने, स्टार्ट की है और गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट है। और जब भी आपके पास ऐसा प्रॉब्लम हो तो सबसे पहले आप लाइव डाटा चेक करें, कोई भी गाड़ी है आपके पास, और लाइव डाटा में जाके देखेंगे ये स्विच वगैरह सही काम कर रहे हैं कि नहीं। तो स्विच वगैरह इसके जो हैं वो कभी कभी काम करना छोड़ जाते हैं जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। इग्निशन स्विच ऑन होता है, जब स्टार्ट करते हैं तो इग्निशन स्विच ऑफ हो जाता है इसका। बाकी देख सकते हैं इसके जो ब्रेक स्विच हैं दोनों मंगवा लिए हैं, तो अभी इन दोनों को रिप्लेस करेंगे और साथ में इसका मैं डायग्राम भी अपने भाई से शेयर करूंगा। तो इसकी जो लोकेशन है वो आप चेक कर सकते हैं। ये दोनों लगे हुए हैं ब्रेक स्विच। तो
इसमें जो वायरिंग की डायग्राम है वो भी मैं अपने भाइयों से शेयर करूँगा। ये 4 पिन वाला जो ब्रेक स्विच है इसका, और जो 2 पिन वाला है इसका। तो अभी मैं आपको इसमें चेक करवाता हूँ। ये जो 2 वायर हैं जो ग्रिप को सामने पकड़ें, और जो एक ये वाली वायर और एक ये वाली वायर, ऊपर वाली वायर में आपका आएगा इग्निशन स्विच करंट, और नीचे वाली वायर में आएगा आपका +B। मल्टीमीटर को मैं वोल्टेज पे सेट किया, चेक करवाता हूँ। नीचे वाली वायर में लगाया, आप चेक कर सकते हैं 12 वोल्ट शो कर रहा है। इग्निशन स्विच ऑन करता हूँ, तो अभी ये देख सकते हैं इधर से 0 है। जैसे मैं ऊपर वाली वायर में लगाता हूँ, ये चेक कर सकते हैं इसमें वोल्टेज आ गए हैं, यानी कि जो आपका इग्निशन स्विच करंट है। और बाकी ये जो आपकी रेड वायर है, आप चेक कर सकते हैं, इधर आ रही है रेड वायर। इसमें जब आप ब्रेक दबाएंगे तो इसमें करंट आएगा, और ये आपकी जो है स्टार्टर के लिए है, ताकि जब आपकी गाड़ी स्टार्ट होती है तो इधर से इसको सिग्नल जाता है। तो बाकी ये आपकी क्रूज़ कंट्रोल के लिए इस्तेमाल होती है वायर। ये 2 पिन वाला जो आपका ब्रेक स्विच है, तो इसका जो डायग्राम है वो भी मैंने अपने भाई से शेयर कर दिया है। करंट वगैरह भी चेक करवाई है, और अभी ये दोनों जो सेंसर हैं रिप्लेस करेंगे, और इंशाल्लाह हमारा फॉल्ट क्लियर हो जाएगा। और बाकी जो 2 वायर वाला इसका स्विच है उसकी मैं भी आपको चेक करवाती हूँ। करंट वगैरह ये चेक कर सकते हैं। जो नीचे वाली पिन है ग्रीन कलर की, इसमें आपका इग्निशन स्विच करंट आएगा। तो जैसे मैं इसको लगाता हूँ तो ये आप चेक कर सकते हैं। और ये जो ग्रीन में येलो वायर है, ये आपकी क्रूज़ कंट्रोल को ऑन करवाने के लिए इस्तेमाल होगी। तो ये बिल्कुल आसान सा तरीकाकार है इसको ओपन करने का भी। इसके जो लॉक होते हैं इनको प्रेस करके निकाल लेना होता है। अभी इसको मैं लगाता हूँ, ये देखिए, ये देखें लॉक हो गया। अभी इसका जो नया वाला दूसरा 2 पिन वाला वो मैं लगाता हूँ, ये चेक करें। इसको भी लॉक में करता हूँ तो ये भी लॉक में लग गया। ग्रिप लगाता हूँ दोनों के, और गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ। ब्रेक प्रेस की हुई है, ये चेक कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। उम्मीद है आज की वीडियो देख के भाइयों को बहुत फ़ायदा हासिल होगा। तो बाकी अभी मैं स्कैनर लगाता हूँ, एक दफ़ा DTC वगैरह क्लियर करता हूँ। बाकी इसमें स्टॉप लैंप स्विच अभी चेंज कर दिए हैं, और इसके जो DTC वगैरह मैं क्लियर करता हूँ। उससे पहले मैं अपने भाइयों से एक और बात शेयर करता चलूँ। ये जो कम्यूलेटर प्रेशर का सेंसर और कम्यूलेटर प्रेशर का DTC वगैरह आ रही हैं, ये तभी ज़्यादातर आती हैं जब आपका ABS ख़राब हो, उसके दौरान आपका फ्यूल लीक हो या वायरिंग का प्रॉब्लम हो। लेकिन जब आप इसका जो ब्रेक पैडल है उसको ज़्यादा अगर प्रेस करेंगे तो फिर भी आपके DTC सेट हो जाते हैं। तो इधर से मैं बैक जाता हूँ। क्लियर फॉल्ट कोड, यस। क्लियर फॉल्ट कोड कंप्लीट, रीड फॉल्ट कोड, नो DTC। तो एक और मैं अपने भाइयों से बात शेयर करता चलूँ कि जब आपके पास ऐसा प्रॉब्लम हो, गाड़ी स्टार्ट ना हो रही हो और ब्रेक स्विच का प्रॉब्लम हो, और आपको कंफर्म करना हो बगैर किसी चीज़ खोले बगैर, तो आप लाइव डाटा तो मैंने फर्स्ट वीडियो पे आपको चेक करवाया, लेकिन अभी जो चीज़ चेक करवाने वालों वो ज़रा नोट करें। यहाँ पे लिखा है एक्चुएशन टेस्ट। एक्चुएशन टेस्ट में लिखा है यहाँ पे स्टॉप लैंप ऑन रिले। नॉन मीटरिंग में जाऊँगा, यहाँ पे ऑन ऑफ लिखा हुआ है। अभी गाड़ी स्टार्ट है, गाड़ी को मैं इधर से करता हूँ ऑफ, इग्निशन स्विच ऑन करता हूँ, और अभी इधर से मैं इसकी जो रिले है इसको ऑपरेट कराऊंगा। ब्रेक प्रेस नहीं करूंगा मैं। ब्रेक प्रेस करने के बगैर इधर से मैं इसको ऑन करता हूँ। ऑन किया, ब्रेक प्रेस नहीं की मैंने। तो गाड़ी को जो मैं स्टार्ट करता हूँ, ये देखें
गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ये भी मैंने कंप्यूटर से इसको रिले को ऑन करवा के गाड़ी स्टार्ट की है, कंफर्म करने के लिए कि हमारा ब्रेक स्विच का प्रॉब्लम है। तो अभी गाड़ी को मैं इधर से ऑफ करता हूँ, बैक जाऊँगा, रीड फॉल्ट कोड नो DTC। उम्मीद है आज की वीडियो भाइयों को अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।